एक दिन एक गिरगिट बहुत गुस्से में और परेशान होकर चलता जा रहा था। चलते चलते उसने देखा कि उसके एक दोस्त पेड़ की टहनी पर बैठा हुआ आसमान की ओर ध्यान से देख रहा है। गिरगिट रुककर बोला, अरे तुम आसमान में क्या देख रहे हो? दोस्त मुस्कुराकर बोला, तू भी देख, देखेगा तो समझ जाएगा। गिरगिट ने भी आसमान की ओर देखा। देखता रहा 1 मिनट 2 मिनट, काफी देर तक, लेकिन उसे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। बस नीला आसमान, बादल और धूप। और ज्यादा परेशान होकर गिरगिट बोला, कहाँ, मुझे तो कुछ भी नहीं दिख रहा। तब उसका दोस्त हंसते हुए बोला, आसमान कितना सुंदर है ना? ये सुनकर गिरगिट गुस्सा हो गया। उसे लगा कि उसका दोस्त उसका मजाक उड़ा रहा है। दोस्त की हंसी देखकर वो खुद को रोक नहीं पाया। रुक जा, आज मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। ये कहकर गिरगिट अपने दोस्त के पीछे दौड़ पड़ा। दोस्त आगे आगे भागने लगा और गिरगिट उसके पीछे। ये सब दूर से एक छोटी सी मधुमक्खी चुपचाप देख रही थी। वो गुनगुनाते हुए बोली, इनकी मस्ती चलती ही रहेगी अगर तुमने लाइक और सब्सक्राइब कर लिया हो।